दोस्तों आज हम करेंगे जोवा हेयर ड्राई अनबॉक्सिंग। आप देख सकते हैं। अरे आप देख सकते हैं दोस्तों फ्लिपकार्ट कितना गंदा है। हमने जोवा का मंगवाया था और भेज दिया नोवा का। दोस्तों आप देख सकते हैं ये लोग कितने हरामी होते हैं। ये देखा धोखाधड़ी। देखिए देख लीजिए दोस्तों, आप फिर से वही धोखाधड़ी। हमने जोवा का मंगवाया था, इन लोगों ने नोवा का भेज दिया।